बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम्स ह्यूरिस्टिक टॉक्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज के वीडियो का टॉपिक इस चीज़ के बारे में है कि ऑस्ट्रेलियन पैरट्स का पेड़ मार्केट से कैसा खरीदें, कैसा पेड़ होना चाहिए जिसे हम खरीद कर घर लेकर आएँ। तो आज इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। टॉपिक हमारा पेड़ के बारे में है। जब भी आप मार्केट में जाएं और आप ऑस्ट्रेलियन पैरट का मेल और फीमेल पैरट को आप खरीदना चाहते हैं तो हरगिज़ दुकानदार के मुताबिक पेड़ ना खरीदें। मेरे चैनल में तमाम वीडियोस अपलोड हैं जिसके ज़रिए आप जज कर सकते हैं कि ये पैरट मेल है, ये फीमेल है, इसका साइज़ क्या है, ये बेस्ट है, ये नहीं बेस्ट। प्रॉपर आप जज कर सकते हैं। बाइंग टिप्स के नाम से वीडियो अपलोड है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि आपने क्या करना है कि आपने एक मेल और फीमेल पैरट अपनी पसंद की पिक करनी है जो दिल को अच्छी लगे। ऐसा नहीं करना कि आप जो है वो कोई भी पेड़ उठा लाए। देखिए, एक चीज़ अच्छी लग रही होती है दिल को, साइज़ के लिहाज से, एक्टिव होने के लिहाज से उसको देखना है और लगा हुआ पेड़ नहीं लेना। आपने मेल और फीमेल अलग अलग उठानी है और उसका पेड़ खुद जाके बनवाना है। तो वो पेड़ जब घर जाएगा तो इंशाल्लाह 10-15 दिन तक पेड़ लग जाएगा। तो आपको कोई स्ट्रगल की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब आप केज में रखेंगे, इकट्ठे रहेंगे वो दोनों, तो पेड़ लग जाएगा। इतना सा टाइम लग जाता है। अब यहाँ पर क्या करना है कि आपने 2-3 चीज़ें देखनी है। पेड़ एक्टिव हो, पेड़ का एक्टिव होना ज़रूरी है। आपको प्रॉपर एक्टिव लग रहा हो, सुस्त ना हो। दूसरी चीज़, उसके पाँव की जो फिंगर्स हैं, उंगलियां जो हैं वो टेढ़ी कर्व तरह ना हो, बिल्कुल स्ट्रेट हो। तीसरी चीज़ कि उस केज के अंदर जो है कोई परिंदा बीमार ना हो। अगर आपको 2-3 बर्ड उसमें बीमार इकट्ठे हुए बैठे दिख रहे हैं तो वहाँ से परिंदा ना खरीदें। आपके घर जाकर वो बीमार हो सकता है उसके अंदर वायरस बीमारी चले गई हो, लेकिन बाद में रिएक्ट करे जब आप उसे ले जाएं। तो इन 3 चीज़ों का भी ख्याल रखना है। उसके अलावा उसका साइज़ प्रॉपर हो, उसकी चोंच प्रॉपर हो और अडल्ट हो। अडल्ट का होना ज़रूरी है। अगर आप अडल्ट पेड़ ला रहे हैं उसकी भी प्रॉपर वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है। आप विज़िट करें, सर्च करें, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो ये 4-5 चीज़ों को आपने देखना है और अपनी मर्ज़ी का मेल पैरट, अपनी मर्ज़ी की फीमेल पैरट उठानी है, घर ले जाना है और फिर पेड़ लगवाना है। आपको बेस्ट जो है वो इंशाल्लाह रिज़ल्ट मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर बेनिफिट देगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।